गाइस, कब से मेरे सब्सक्राइबर्स के कमेंट्स पर कमेंट्स आए थे कि आप मीशो के बुरके ट्राई कर चुके हैं, मीशो के हिसाब दुपट्टे भी ट्राई कर लिए। तो इस बार भी कुछ अबाया से रिलेटेड मीशो का कुछ डिफरेंट चीज ट्राई करो, जैसे कि मीशो की ये नकाब। सो मैंने इस कॉम्बो में 2 पीसेस मंगाए थे, जिसमें ब्लैक स्टोन वर्क आपको मिल जाता है, बहुत ही स्मूथली वर्क था इस पे। एंड सभी के प्राइस मैंने स्क्रीन पर मेंशन कर दिया, आप लोग चेकआउट कर लेना गाइस। एंड उसके साथ ही थर्ड में हमने ये माशाल्लाह वाला नकाब मंगाया था, जो कि बहुत ही प्यारा आया था। एंड उसके साथ हमने ये सादा सिंपल सा मंगा लिया था। प्राइस वाइज बहुत ही अच्छा था, क्वालिटी में एकदम 10 ऑफ 10 आया गाइस। इसे आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। लिंक चाहिए तो फर्स्ट कम्युनिटी पे लिंक सभी की मैंने ऐड कर दी है। बाय।